उंगलियों से कड़ाके नहीं निकालने चाहिए, ये मनहूस भी होते हैं और इसके साथ आपके जोड़ भी पहले से ज्यादा कमजोर हो जाते हैं, आर्थराइटिस हो सकता है। क्या ये बात वाकई सच है? इस चीज को चेक करने के लिए एक साइंसदान ने एक्सपेरिमेंट किया। 60 साल तक अपने एक हाथ से दिन में 2 दफा कड़ाके निकालते थे वो, और दूसरे हाथ से उन्होंने कभी कड़ाके नहीं निकाले। 60 साल ये एक्सपेरिमेंट करने के बाद उन्होंने जब अपने दोनों हाथों का एक्सरे किया तो पता चला कि दोनों हाथों में बराबर ताकत है, दोनों हाथों के जोड़ बराबर कमजोर है, दोनों हाथों की हड्डियों में कोई खोखलापन नहीं आया ये कड़ाके वगैरह निकालने से। तो इन डॉक्टर साहब का नाम है डॉक्टर डोनाल्ड अंगर। इनको ये इस एक्सपेरिमेंट की बेस पे नोबेल प्राइज भी मिला। तो आपकी उंगलियों के कड़ाके वगैरह निकालने से उंगलियां कमजोर नहीं होती। आपने बस कोशिश ये रखनी है कि कड़ाके जब भी निकालें, कोशिश तो करें ना निकालें, लेकिन अगर आपको शौक है तो कोशिश करें सीधे एंगल में निकालें, टेढ़ी मेढ़ी उंगलियां ना करें, ताकि आपको कोई मसला ना हो। अस्सलाम वालेकुम।